बहुत सारे बीपी के पेशेंट का ये क्वेश्चन रहता है कि वो घी खा सकते हैं या नहीं। तो उन्हें आज बताना चाहता हूँ कि अगर आपको सिर्फ हाइपरटेंशन मतलब कि आपको सिर्फ बीपी है, आपको साथ में डायबिटीज भी नहीं है, आपको साथ में कोलेस्ट्रॉल भी नहीं है, तो एक छोटी सी चम्मच घी आपको कोई नुकसान नहीं करेगी। लेकिन आपको क्या याद रखना है कि आपको घी को कभी भी अपना मेन कुकिंग ऑयल नहीं बनाना है, या फिर आपको घी को बार बार गर्म करके यूज नहीं करना है। क्यों? क्योंकि गर्म करने से बार बार उसके जो न्यूट्रिएंट्स है वो लॉस हो जाता है। घी एक बार जब बनता है तभी इतना गर्म हो जाता है, तो उसको बाद में इतनी जरूरत नहीं रहती। दूसरी चीज, कुकिंग ऑयल के जो हेल्दी ऑप्शन है वो ऑलवेज ऑलिव ऑयल एंड मस्टर्ड ऑयल है, सो उसे प्रीफर करें। बाद में घी आप अपने रोटी या फिर सब्जी के ऊपर थोड़ा लगा के 1 चम्मच जितना यूज कर सकते हैं। थैंक यू, टेक केयर एंड शेयर दिस टू एवरीवन।